हम लोग आए हैं जोगेश्वर महादेव और यहाँ पे गणपति पूजा का जो सजावट है आपको चलो दिखाते हैं। ये हमारे जोगेश्वर महादेव की सजावट आपको दिखा रहा हूँ। ये गीतांजलि संस्था है, यहाँ पे आप लोग दुर्गा पूजा भी देखने आते होंगे सभी लोग। बहुत ही सुंदर यहाँ पे लाइट लगाई गई है और बिल्कुल दुर्गा पूजा की तरह सजावट की गई है और बहुत सुंदर सा पंडाल भी बनाया गया है यहाँ पे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गणपति महाराज की मूर्ति, कितनी प्यारी सी मूर्ति आई है, साथ में लक्ष्मी जी भी हैं और बहुत ही सुंदर सजावट है।